Good morning, student. Today we are going to learn about the knockout fixture. Okay, this is the important topic in second year. Okay, how to draw a fixture. हर साल 5 मार्क के लिए फिक्चर बनाना आता है आपका. तो we are going to learn about near about 6 type of fixture. Okay, first today we are going to learn about the knockout fixture. Okay, so how we are going to prepare that fixture. First we learn that only. Okay, knockout fixture. Knockout fixture of 11 team. Okay, so we are going to draw a fixture of knockout team. Okay, 11. Okay, total number of team is 11. First of all, we are going to write down the number of team. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, first we are going to write down like this. Okay, total number of team is 11. So I just write down the 11 team here. Okay, now we are going to divide this team in two half. One is upper half, one is lower half. Okay, there is simple formula to find out the upper half and the lower half. Okay, first make a start writing total number of team in upper half. Okay, this is simple formula is there, n plus 1 divided by 2. Okay, n means the number of team. The number of team is 11. Okay, so now we need to do one thing. 11 plus 1 divided by 2. 11 plus 1, 12. 12 divided by 2, 8, 6. So upper half, mein kitna team hai hamara? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, we are going to divide in two halves. Okay, in lower half we got 5 teams. 1, 2, 3, 4, 5. How we got 5 team in lower half? This is easy formula like this only. Okay, total number of team in lower half. Simple formula hai, the plus ke dhaam is minus ka. N minus 1 divided by 2. N means number of team 11. Okay. 11 minus 1 is 10. Divided by 2 is 5. Lower half we got the 5 team. 1, 2, 3, 4, 5 is correct. So this is the easy formula to find out the upper half and the lower half. Okay. Now we need to give the by. Okay. By to the teams. Because it is not in even number. It's odd number and it is not able to multiply out the power of 2's. Okay. So, we are going to find out the by. How we are going to find out the by? Number of team. Okay. We are going to minus number of team from the next power of 2. Next power of 2 ke saath, jo total number of team hota hai, usko hum kya karenge? Minus karenge. Number of team of team minus what? Number of team. Next power of 2 minus number of team. Next power of 2 minus number of team. Okay, so we have total number of team is 11. So 11 ke baad next power of 2 hamara kya aata hai? 16. Yes, correct. Okay, then total number of by total number of by क्या होगा हमारा 16 minus 11 okay is 5 okay we got the by total number of by okay by means it doesn't means by means by okay by means a team got a chance to play second round without play the first round okay पहला round बिना खेले उनको second round में मौका मिल जाता है ठीक है तो पांच team ऐसे हैं जिनको बिना first round खेले second round खेलने का मौका मिलेगा तो ऐसे रैंडमली दे देंगे क्या हम इनको नहीं उसका सेम उसी तरीके से आपको बाय देके जाना है ठीक है तो टोटल नंबर ऑफ बाय हमारा क्या हो गया 5 ओके टोटल नंबर ऑफ बाय 5 हो गया तो हम देखेंगे नीचे कितने बाय जाएंगे और ऊपर कितने बाय जाएंगे ठीक है उसके लिए हम इरेज कर देते हैं
बाय कितना है हमारा 5। तो देखते हैं लोअर हाफ में कितने बाय जाएंगे, अपर हाफ में कितने बाय जाएंगे। टोटल बाय इन लोअर हाफ, अपर हाफ पहले निकाल लेते हैं हम, अपर हाफ ओके क्या आएगा, सिंपल फॉर्मूला है, नंबर ऑफ बाय से क्या करना है, नंबर ऑफ बाय माइनस वन डिवाइड बाय टू, हमेशा आपको याद रखना है एनबी ओके। ऊपर हमने कह रहा है प्लस, तो इसको माइनस करेंगे अपर हाफ के लिए, ठीक है। माइनस वन डिवाइडेड बाय टू, नंबर ऑफ बाय कितना है हमारा 5 ओके, 5 माइनस वन डिवाइडेड बाय टू, तो हमारा क्या होगा अपर हाफ में बाय, इट्स 4 डिवाइडेड बाय टू इट्स 2, तो अपर हाफ का बाय कितना हो गया हमारा 2। और लोअर हाफ देखते हैं हम, सर इधर जो प्लस किया था उधर हम माइनस किया था, उसको हम प्लस करेंगे, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ टीम इन लोअर हाफ क्या हमारा एनबी ओके प्लस वन डिवाइडेड बाय टू, नंबर ऑफ बाय हमारा कितना है 5, ऑलरेडी वी गॉट द नंबर ऑफ बाय 5 प्लस वन डिवाइडेड बाय टू ओके, तो कितना हुआ हमारा 6 डिवाइडेड बाय 2 इट्स 3, तो कितना हुआ 3 इन लोअर हाफ ओके। तो नीचे 3 बाय आएगा, ऊपर 2 बाय, तो हम बाय दे देते हैं अभी, बाय की जगह में फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ लिखने वाला हूं, ताकि आपको बाय फर्स्ट बाय कहां पे देना है, सेकंड बाय कहां पे देना है, थर्ड कहां पे देना है, फोर्थ कहां पे, वो आपको याद रहे, ठीक है। तो फर्स्ट बाय गोज टू द लास्ट टीम ऑफ द लोअर हाफ, तो इधर हम फर्स्ट लिख देते हैं 1st ओके, सो यू कैन रिमेंबर, सेकंड बाय गोज टू द फर्स्ट टीम ऑफ द अपर हाफ, लिख देते हैं इधर सेकंड बाय, नहीं लिखेंगे आपको बाय लिखना है, मैं सेकंड लिख रहा हूं, ठीक है। थर्ड बाय गोज टू द फर्स्ट टीम ऑफ द लोअर हाफ, थर्ड हमने लिख दिया इधर, ठीक है। फोर्थ बाय गोज टू लास्ट टीम ऑफ द अपर हाफ ओके, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चार बाय हमने दे दिया, 3 बाय नीचे आने वाला है, तो थर्ड बाय कहां पे जाएगा, अब सोच लीजिए जो बाय दिया है ये नहीं है, तो सेम इसी ऑर्डर में आपको लगाना है, फिफ्थ बाय जाएगा कहां पे हमारा 10 नंबर, दसवीं नंबर जो टीम है उसको जाएगा, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, बाय जिनको मिला उनको आगे कर देते हैं हम 1 6 7 10 11, इन्होंने खेला ही नहीं मैच और इस सेकेंड राउंड में आ गए, तो फर्स्ट राउंड का पहले मैच करवाना होगा आपको 2 और 3 4 और 5, किसी भी रैंडम को आप आगे ले सकते हो 2 5 ओके, 8 और 9 में से किसी को आगे लेते हो 9 ओके। तो देखिए अभी पावर ऑफ 2 के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है अच्छे से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इनका मैच करवाएंगे 2 और 1 का करवाते हैं हम, 2 लगा देते हैं, 5 और 6 का 6 लगा देते हैं। रैंडमली आप किसी को भी जिता सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि इसी टीम को आगे लेना है, आपको सिर्फ बाय बना के दिखाना है, ठीक है। तो 9 ले लेते हैं हम और इधर 10 ओके। तो हमारा सेमीफाइनल में आ गया, सेमीफाइनल की मैच ऑर्गेनाइज करते हैं, कॉन्टेक्ट करते हैं, ठीक है। ये आ गया हमारा 6, ये आ गया हमारा 9, तो दोनों का मैच होगा फाइनल एंड वन विल बी द विनर। सो बाय दिस वे यू कैन ड्रॉ अ फिक्चर ऑफ 11 टीम ओके। तो सिंपल फॉर्मूला है, जब अपर हाफ निकालते हो तो n प्लस 1 डिवाइडेड बाय 2 करना है, जब लोअर हाफ निकालते हो n माइनस 1 डिवाइडेड बाय 2 करना है, जब आप नंबर बायस निकालोगे तो क्या करना है आपको, nb माइनस 1 अपर हाफ के लिए nb माइनस 1 डिवाइडेड बाय 2 और लोअर हाफ के लिए nb प्लस 1 डिवाइडेड बाय 2। ये सिंपल चीज है जो आपको याद रखनी है। और बाय कैसे निकालते हैं आपका ओके, नेक्स्ट पावर ऑफ 2 से नंबर ऑफ टीम को माइनस करना है। एज एग्जांपल 5 हमारा ये है टीम है, तो 5 के बाद नेक्स्ट पावर ऑफ 2 क्या आता है 8, तो 8 हमारा क्या हुआ नेक्स्ट पावर ऑफ 2 हुआ 5 के बाद, तो क्या करेंगे हम 8 माइनस 5, टोटल नंबर ऑफ इज बाय इज 3, तो ऐसे हम बाय निकालेंगे। तो इजी है निकालना, आई होप एवरीवन गॉट द